पुणे के ताल योगी आश्रम में गूंज रही ताल साधना गुरु पूर्णिमा महोत्सव में विद्यार्थियों ने दी शानदार प्रस्तुति। ताल योगी आश्रम में पद्मश्री गुरु पंडित श्री सुरेश तलवलकर जी के सानिध्य में गुरु पूर्णिमा महोत्सव के उपलक्ष्य में आयोजित विशेष सांस्कृतिक एवं संगीत साधना कार्यक्रम का पहला सत्र 12 अगस्त से 16 अगस्त तक संपन्न हुआ। इस दौरान गुरुकुल के विद्यार्थियों ने उत्साहपूर्वक भाग लेते हुए अपनी कला और साधना का शानदार प्रस्तुतियां दी। कार्यक्रम में गुरु पंडित जी सुरेश तलवलकर जी के साथ संगीत जगत के अनेक गुणी एवं प्रतिष्ठित कलाकार उपस्थित रहे। विद्यार्थियों को वरिष्ठ कलाकारों की प्रस्तुतियां सुनाने और उनसे संगीत की बारीकियां सीखने का महत्वपूर्ण अवसर मिला। 26 से 30 अगस्त तक होगा अगला विशेष सत्र। गुरु पूर्णिमा महोत्सव का अगला सत्र 26 अगस्त से 30 अगस्त तक आयोजित किया जाएगा। इस दौरान विभिन्न गुरुजन अपनी अपनी तबला शैलियों का वादन प्रस्तुत करेंगे। विद्यार्थियों के लिए यह अवसर विशेष उत्साह का विषय है। इस सत्र में श्री रामदास परसुने, सुप्रीत देशपांडे सहित अन्य गुणी कलाकार पंडित श्री सुरेश तलवलकर जी के सानिध्य में अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे। साथ ही पखावज के क्षेत्र में जुड़े कलाकार भी अपनी कला और साधना की प्रस्तुति देंगे। भारतीय ताल परंपरा को नई पीढ़ी से जोड़ने का प्रयास। पद्मश्री पंडित श्री सुरेश तलवलकर जी के मार्गदर्शन में आयोजित यह सांस्कृतिक कार्यक्रम शिष्य परंपरा और भारतीय शास्त्रीय संगीत की समृद्ध विरासत को नई पीढ़ी तक पहुंचाने का महत्वपूर्ण प्रयास माना जा रहा है। कार्यक्रम को लेकर संगीतकारों और विद्यार्थियों में खासा उत्साह है। नए विद्यार्थियों में तबला, पखावज और ताल कला के प्रति बढ़ती रुचि भारतीय संगीत संस्कृति को सहेजने की दिशा में सकारात्मक संकेत है। गुरु पंडित जी सुरेश तलवलकर जी का मानना है कि विद्यार्थियों की कला और साधना को समाचार माध्यमों के जरिए प्रोत्साहन मिलने से बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ता है और उसमें संगीत सीखने की रुचि और मजबूत होती है। रिपोर्टर पवन शर्मा। एग्जाम में टेक्निकल गड़बड़ी की वजह से जो एग्जाम आंदोलन चल रहा था, अभी आपका आंदोलन पीछे लिया गया है। क्या आदेश आपको हाईकोर्ट या जो एजेंसी है कंडक्ट कराने वाली उनकी तरफ से क्या आश्वासन मिला है? हाईकोर्ट ने इस चीज की जांच करने की मांग की है, ऐसा लेटर दिया है, लेकिन हम लोग उसके ऊपर ही डिपेंड नहीं रहे। अभी हम लोग ने एजेंसी से लिख के लिया है कि एजेंसी के गलती के वजह से ये जो इश्यू हुआ है, इसलिए जो स्टूडेंट थे वो एग्जाम नहीं दे पाए, ऐसा एजेंसी ने खुद कबूल किया और खुद लिख के भी दिया है। ये एग्जाम जो है री एग्जाम्स का होगा, इसके बारे में आपको स्पष्टीकरण है? इसका एग्जाम जो है, ये एग्जाम पूरी तरह से मुंबई उच्च न्यायालय कंडक्ट करेगी। मुंबई उच्च न्यायालय जो आगे निर्णय लेगी उसके बाद ही वो एग्जाम आगे कभी होगा वो समझ में आएगा। जो कुछ भी निर्देश या लेटर पत्र आपको प्राप्त हो उससे आप आश्वस्त है, समाधान? अभी के लिए तो समाधानी है, लेकिन आगे जाके क्या इसमें क्या होता है ये हम लोग छानबीन करके देखते रहेंगे, इसमें क्या होने वाला है आगे अपडेट